أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستو زیادہ ٹائم نہ کہنے کیونکہ تسیں پتہ وقت بڑا قلیلا تے بلا تمہید میں شیرخانہ کی بلانا چاہنا اس تو پہلے جیسا کہ تم اس گل کو بخوبی واقف ہو کہ یہ تقریبے صحیح آج یہ تقریب سعید شادی خانہ آبادی نے سلسلے چ ملک قاسم محمود دولہا بیاں جس نے یہ شادی نہیں خوشی بھی میں خود نقد کی گئی ہے جس نے بھی خطہ پٹھوار نے نموار شیر خان جناب راجہ آبد صاحب آف منکرہ نے شاگرد خاص عمر لطیف پٹی صاحب اور انہوں نام راجہ عبدالحفیظ بابر نے شاگرد خاص جناب شیراز ایدری صاحب کی مدعو کیتا گیا بلا تمید میں دعوت دینا جناب شیراز ایدری صاحب اور عمر لطیف پٹی صاحب کی کہ سٹیج تے تشریف لے آؤ اور محفل باقاعدہ آغاز کیتا جائے شیراز ایدری صاحب اور عمر لطیف پٹی صاحب اگر میری آواز سننے تو سٹیج پر تشریف لے آؤ بھائی ویلکم جی صاحب بسم اللہ جی آن دوستو تسا کی میں ایک شعر سنانا اور میں جناب شیراز ایدری صاحب نے حوالہ کرنا شعر ہے کہ جدو کو کسے دا دل چاہندا جدو کو کسے دا دل چاہندا محفل شعراں دی ادو سجائی جاندی نیڑے دور تو آئے مہمان آدے او کیتی سبا دی عزت افزائی جاندی شور و غل نہ ہوے بزم اندر ہر ایک گنچے نو گل سمجھائی جاندی کیا سچ مجید سیانے آئے او محفل کیتی نہیں بلکہ کرائی جاندی تو دوستو اے محفل پرسکون طریقے نال سن سو تو انشاءاللہ تسا محظوظ ہو سو بسم اللہ جی شیراز ایدری صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم سب تو پہلے میرے نہایت ہی واجب القدر عزیز دوستو بزرگو ساتھیو جتنا بھی سمائن اس پنڈال موجود ہو سارے کی میری طرف ہوں اور ساتھی شیرخوان شیراز ایدری صاحب کی طرف ہوں اور اس پوری پارٹی کی طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بات سلام سارے دوست عزیز اس گل تو بخوبی واقف ہو اج نی جڑی محفل ہے محفل شیرخوانی اے سلسلہ شادی سارے دوست ملک آسم محمود صاحب بڑی خوبصورت شخصیت نے مالک ہیں سارے بڑے پیارے جے دوست بھی ہیں اسا انہاں کی مبارکباد بھی پیش کرنا ہے میرے دوستو خوشی نیا محفل خوشی نال سجائی جانیا کوشش کرے جڑی چند ساتاں آسانیاں اور تسانیاں گزرن پر سکون ماحول اور خوشی نال پیار محبت نال گزرن ملک عمران صاحب بڑا سونا تعارف کرایا میں وہ دسی سٹ سا عمر لطیف پٹی غلطی نہ لئی جانے میاں صاحب نے شیر سی کہ میرے نالو ہر کوئی بہتر میں ہاں نیچے جانا تھوڑا بہتا شیر سخن دا گاٹا وادا جانا کوشش کرسا جو کچھ جاننا ہے اسا دوست اچھے طریقے سے تسا کی پیش کریا ہے کیوں کہ بندہ جو کچھ جاننا آنا ہوئی پیش کر سکنا آج اس محفل کی انعقاد پذیر کرنا اس سارے خصوصی دوست جڑے جنہاں نے خصوصی چاہت سی اے میرے برادر جناب راجہ رئیس اقبال پنگالے نال تعلق آ معین عارف صاحب عثمان عارف صاحب دیگر کیمرے نظر سنگ جیسے سٹ سی ٹائم کافی ہوئی گیا ایک واری صدقے دل با آواز بلند حضور تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار نہ کلمہ پاک یاد کرو تاکہ محفل پاک نہ آغاز کریے
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چند منٹ اس کی دوست ساتھ سنا سن اس نے تو بعد باقاعدہ محفل شروانی بسم اللہ جی
ਜੀ ਵਾਜਬੂਲ ਕਦਰ ਸਮਾਈ ਨੇ ਵਜ਼ਮ ਕੀ ਵਾਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਭਾਈਸਾਹਾ ਸਲਾਮ ਵਾਦਾ ਸਲਾਮ ਇਹ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਮੌਕਾ ਇਹ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਕੇ ਨਸੀਬ ਕੀਤੀਆਂ ਮੈਂ ਦੁਆ ਗੋਇਆ ਇਲਤਜਾ ਹੈ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਨੇ ਅੰਦਰ ਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਜ਼ਾਦੀਆਂ ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀਆਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੇ ਅੰਦਰ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਮਕਬੂਜ਼ਾ ਹੈ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੇ ਅੰਦਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਉੱਪਰ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਸਿੱਤਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਬਾਰਗਾਹ ਨੇ ਵਿੱਚ ਇਤਜਾਬ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਔਰ ਇਸ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਨਿਆਮਤ ਉਹਨੇ ਮਾਲਾਮਾਲ ਫਰਮਾ ਤਾਂ ਉਹ ਵਕਤ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੌਜੂਦਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵਲਵਲਾ ਜੋ ਜੋਸ਼ ਦੋਸਤਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੇ ਆਂਦੀ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਲਕਿ ਸਿਰਫ ਕਸ਼ਮੀਰ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਦਰਦ ਦਿਲ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਸ ਗਮ ਨੇ ਵਿੱਚ ਸੋਗਵਾਰ ਹੈ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਵਕਤ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲੱਗ ਸੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਂ ਅੱਜ ਇਹ ਬਜ਼ਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਖਸੂਸੀ ਹੁਕਮ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਜਨਾਬ ਰਾਜਾ ਰਾਈ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਾਵਸ਼ ਅੱਜ ਨੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਐਸਾ ਔਰ ਮਹਿਫਲ ਚੀਫ ਗੈਸਟ ਜਨਾਬ ਮਲਿਕ ਕਾਸਿਮ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਖਾਨਾ ਬਾਦੀ ਨਾਲ ਸਿਲਸਿਲਾ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਦੋਸਤਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਕੀ ਖੁਸ਼ ਕਰੀਏ ਟਾਈਮ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਬਿਲਾ ਤਾਹੀਰ ਬਾਦਲ ਨਾਲ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਸ਼ੇਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਮੋਹਤਰਾਮ ਜਨਾਬ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸਰਕਾਰ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਸਾਜਿਆ ਅੱਜ ਕੋਈ ਸਾਲ ਸ਼ੇਰ ਸਾਜਿਆ ਅੱਜ ਕੋਈ ਸਾਲ
शहीद हयाज बिरहान साहब ने शेर तो मैं बोलना आवाज खिदमत जनाब विच हाजर ओ मैं बे हक दी कर
करसा ना मूल डरसा क्यों जे फैसला आज कुरान का है अपने कर्म नाल मेरे मालका का करया इस मैदान इतना मुहब्बत करण वाले दोस्तों बुजुर्गों में जया इस स्टेज पे आ गया मैं बोली जा गया इस तरह क्या करया एक कर्म नाल कर जज्बा आया था ये बेदरे स्वागत के लिए लिखी वजह क्या उत्तमे आकर तक खाए तेरा जिक्र करा अनवे फराक ऐसी सरकार ने एक बड़ी प्यार की लिखी गल मौदा
ਕੁੱਤਾ ਬਾਜੂ ਸਮਝ ਲੁਕਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕਾ ਤੇਰੀ ਅਤਾਨ ਹੋਵੇ ਤੈਨੂੰ ਕੁੱਤਾ ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਬਾਜ ਸਾਈਵੇ समझ सकता ना कोई समझा सकता बाद साई दे फुरकान कुरान ताई समझ सकता ना कोई समझा सकता तेरी दान ओ मेरे मौला तेरी दान ना रह बना जिस वैसी जिस दे विच नहीं जिस दे विच नहीं ਗੈਰ ਸਮਾ ਸਕਦਾ कायम रखिया नवाज आते साहब ने शेर रखा के मौला मेरे मौला कहीं ना मंगा करीब मेरे अख्या मालक मंगना कया चढ़ी ना मंगना अख्या के मेरे मौला तेरी करीबी नहीं सिर्फ एक कड़ी मंगना जेड़ी मेरी बेअमली न्या गुनावा विच इस दलदल विच किचड़ डुबी हुई कश्तिया उपार लगाई तो सरकार लिखना है के चढ़ी न मंगा करीम मेरे ये बस दो चार करीमी दिया मार जिसने खातर तमाम कायनात तखलीक की गई जिसने उम्मती आने वास्ते नबियां दुआ की नबी वह हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद सादे नबी बुला लहलाते खुदा के बाद और दुनिया में जितने भी लोग हैं अहतराम के काबिल मैं सबको मानता हूं लेकिन मुस्तफा के बाद बड़ी खूबसूरत और बड़ी प्यारी जिक्र भाई दोस्तों की पेश नजर करना मेरी साथीदार भाई बे भाव भगवान का पेश करिए Oh
फिर चुम के अखा ना लदा लेना, कई बार तसव्वुर में बीच जाके इन अखियों को दर्शन करा दिया। नदीमा ने लिखा वो नाता पढ़ पढ़ एक दो बोल मैं दोस्तों की पेश नजर करना चाहना
अजमेर का साथी हो। जिथे लगे निशा या फरार दे पैर ओ शान हर्ष जी अश तू मैया नवा शान हर्ष जी अश तू मैया नवा शान बोल आ गए सरकार मैं बिस्मिल्ला करूँगा आ गए सरकार We'll be right back.
रुबाई नातिया जीवन है उस दुबारा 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 अगले मरले विच जुलने इल्तजा एक पेश करना शायद मैं कोशिश करना रहना कोई महफल आवे ते रुबाई की दर गुजर ना करा इसने हाजरी होनी चाहिए तो शायरे मोहतरम सरकार ना शेर सरकार सुने सरदार की करण में मिट्टी तई बात सबके पास है तो सरदार की थी ओली के कफन में नाम सरदार के नाम के दिल सदके
भाई पेश करना उस्ताद ने उस्ताद साई अहमद अली रानी सरकार ने दिखी हुई बड़ी प्यारी जरबाई मदीने करे मुस्तफा आली नो चुन मदा में तवाफ करता रोजे पाक दी जाली तू चुन मदाने क्योंकि क्या कहिए क्या कहिए मदीने के पुरके नजारों को जन्नत भी तरसती है शहबाज की बहारों को क्या कहिए मदीने के पुरकैफ नजारों को जन्नत भी तरसती है शहबाज की बहारों को काश के रसूल ने अपने अकीदत ने फूल नचावर की जिंदा लिखा चलो चलिए मदीने चलो चलिए मदीने पाक जिथे रहते ने चाहे तो करे चलो चलिए मदीने चलो चलिए मदीने चलो चलिए मदीने पाक जिथे रहते ने चाहे तो करे चलो चलिए मदीने चलो चलिए मदीने चलो चलिए मदीने Thank you.
एक दूसरे की तबीयत को ज्यादा वापस नहीं हो, बचपन इकट्ठे पढ़ने दें। तो मिर्जा मुसर्रत साहब इंग्लैंड को तशरीफ फरमाए, असम मैं भला इन्होंने मशकूर ममनून हूँ। मिर्जा साहब, राजा सदौन, राजा अशद चौंतरा और दीगर सारे दोस्त लैक नहीं वजह से जो सामने दिसने नहीं पे, या मैं जिन्हें नौ नौ कह सकता नाशना भी नहीं आना। बड़े मशकूर ममनून है तुम सारे ने जिन्हें कीमती टाइम कढ़िया, बिलखसूस मिर्जा मुसर्रत इकबाल और राजा इश्तियाक पखराल जिन्हें सारी महफल अपना कीमती टाइम दई असल खुश किया। बड़ी खुशी है इस चीज ने के बड़ा पुरसकून जब तुम प्रोग्राम सुनने हो पे जेडे भाई और कश्मीर वाले मैं पहली बार तक भाई महफल तुम सारे की बड़ी पसंद आई उसी जरा दूल आया मैं इसी मन कर रहा कि शेर नहीं होने चाहिए कोई टाइम हो असल शेर प्रोग्राम मुनक्कद कराया। राजा शाह साहब मैं तुम बड़ा मशकूर ममनून हूं कि जरा तुम टाइम कटी खुश किया। खुदा दोस्तों इन गलों में अगर कोई ऐसी गल जी तुम नाखुशबाद गुजरी है तो मैं माजर चाहूंगा। चंद बोल हजूर अर्फे खड़ी हजरत मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह सरकार ने एक नए नया अदरी लाशा शाने वाले आ भी आ गए सी गल हाजरी भी उन्होंने लिखी हम दिया एक शेर की फरमाइश सी काफी दिनों की प्रोग्राम तश्कील हो साढ़े अजीज मोहतरम दोस्त भाई जनाब राजा साजद बशीर साहब हाल मुकीम दुबई और उन्होंने साथी निशाने लिया भी उन्होंने हाजरी भी हुई जैसी तो सरकार यह सा फरमाना है Thank you.
चंदी बोल मिया साहब ने दोस्तों की पेश नजर करना एक तर्ज है उसने मेरे भाई जनाब राजा रईस साहब काफी दिनों तू इन्हें याद सी हूं भी बाई के गए इन्हें नजर एक दो बोल पेश कर
चार और अगे सामने दोस्तों ने पेश नजर पुराने जे अंदाज ने विच काफी बुजुर्ग जेरे बैठे रहे उन्होंने भी नजर तई सही लिया खुशी चाहत सी भाई रोनी उठती ना चद ढूंढना चली उठती ना चद ढूंढना चली
बरसाली साहब और मेरे ब्रदर जनाब आसफ इकबाल ज्ञानी साहब उमर सौन सरवत चौक पंडोरी शेर साईं फयाज वीरान साहब बड़ा ही प्यारा जा ख्याल तो सरकार कड़ी गल लिखी भैया क्या अजब नराला जानान तपिया शेर मेरे मोहतरम जनाब नसरानी यादव सरकार ने लिखा है शेर सरकार लिख रहे हैं जाना जाना बस तेरा मैं हुआ जाना
जाना जाना बस तेरा मैं हुआ जाना दुबई ग्रुप राजा फयाज अलग कैसर महमूद आसम बट्टी राजा निसार मिर्जा कामरान याकूब मिर्जा श्याम अकरम मलक नाहज महमूद मलक मलाजम हुसैन अपना पठवार रखती भी और उमर साउंड सर्विस पंडोड़ी राजा रेसी वाला पंगाला शेर मिर्जा शेर जमान साहब ने सुनाल ना साहब सही फयाज दीरान साहब ने शेर ने सानी फरमाइश लाना है तो सरकार बड़ा ही प्यारा जी ख्याल सरकार दसना है सजना
तेरा शेर पेश हुआ। दोस्तों ने काफी सारी जाता तो ये दो शेर में पेश कर सा उस बाद दुलेमिया साहब में जाता है और भी काफी सारे दोस्तों ने जाता टाइम भी शॉर्ट है एक शेर में पेश करना तो फिर मजीद दोस्तों ने लाइन हाजिरी भी लवा सा। शेर पेश करना सजना तेरी ही लगा दे मुरादी तेरी फरमाइश है अजनी बजम ने चीफ जस्टिस दूल्हा मलक आसम महमूद साहब राजा रईस इकबाल साहब पंगाला नल तलक और राजा इश्तियाक साहब पंजाब पुलिस पकड़ाल नल तलक मिर्जा इदलान साहब मिर्जा इमरान साहब शेर राजे रईस साहब कुछ दसिया कोशिश करना इन्होंने फरमाइश पूरी होई है आख्या के महबूबा जो कुछ किया इसना गम नहीं है क्यों महबूब का दुख दर्द देने उसने पैने फिर सरकार दसने उमर साउंड सर्विस चौक पटोड़ी अपना पठवान करती है
तड़ियाद की जब करना ते दिल सड़ना तेरा दिल सड़ना तो फिर मैं सड़न देना बोला ता ना कुदरा तू बदनाम ना ही गला दो ही पर मैं फिर आया कि महबूबा ने दुख दर्द बर्दाश्त करना पड़ा क्योंकि टाइम थोड़ा रहा जनाब जमीर चौहान कतर जनाब बाबर भाई आल मकीम कतर मालक आसम दुलामिया मालक अश्तियाक साहब जनाब राजा रईस इकबाल साहब राजा अश्तियाक बकराल मालक नवान मिर्जा अदनान साहब इन्होंने सामने शेर एक पेश करना साई प्याज मेरा सरकार में देखा हो इन्होंने पसंद है तो थोड़ा ज्यादा दौदा चेंज करी कोशिश करता फिर कश्मीर ने वाले ना कोई एक दो गल्ला रखसा उस दो चार शेर उन्होंने भी टाइम मद्देनजर रखसा तो फरमाइशा नहीं आदरी दोस्तों ने राजा फयाज मलक कैसर दुबई ग्रुप आसम पट्टी राजा निसार मलक कामरान याकूब मिर्जा श्याम अकरम मलक नाफज महमूद मलक मलक हसान जफर मलक जीशान जफर मलक सबैर राजा श्याम साहब
ਜਿਲ੍ਹਾ ਪੁਲਿਸ ਪਟਰਾਲਾ ਤਲਕ ਮਲਕ ਜ਼ਫਰ ਸਾਹਿਬ ਲੁਬਨਾਨ ਜਾਨ ਜੀ ਨੇ ਔਰ ਰਾਜਾ ਅਕਬ ਸਈਦ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਮੋਹਿਨ ਆਰਫ ਸਾਹਿਬ ਸਈਦ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਅਕਬ ਸਾਹਿਬ ਹਮਜ਼ਾ ਤੰਡੀ ਮਟੋਰ ਨਾ ਤਲਕ ਹਫਜ਼ ਤੈਮੂਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਰਾਜ ਮਹਿਫਲ ਨਕੀਬ ਗਸਦੁਲਾ मलक आसम साहब राजा रेसिंग पाल साहब उमर सौ सर्वस्व कुंडिया और अपना बटवार शेर कड़ी गल लिखी भैया क्या आग दे उठ दे शरीर विच तेरी आना
मलक कैसर महमूद दुबई, मलक मलाजम हुसैन आफ दरिया लाल दुबई, इना सबाना ने फरमाइश के शेर कार बारे फरमाइश जी कल नाम की शेर हूं मैं अपनी पसंद ना सुना था सही फयाज बिरान साहब का सरकार आने के चुप जे रहना तो जान जाने ना खतरा ते जे बोलना तो लोग पागल आखने तो सरकार लिखना है बोल जड़े पेश करने हैं खसूसा बड़े भाई जनाब राजा रईस साहब गलौर राजगान ना तलक जनाब राजा रईस साहब सनाखा ना तलक इन्हें नहीं पसंद सारे दोस्तों नहीं पसंद चांदी बोल हूं अपने पसंद ना जड़े पेश करने हैं कश्मीर ने हवाले नाल शेर मेरे बहुत राम जनाब सारी आवर से लिखा होया
हाजर हर दम तेरी खातर हर पल हर आन हाजर मर्द पीर हर बच्चा जवान हाजर मर्द पीर हर बच्चा जवान जो भी मांगे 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 जो भी मांगे फैराज ना देर मुतलिक जो भी मांगे खराज ना देर मुतके घर बार मेरा सामान हाजर घर बार मेरा सामान हाजर जाकर दे आ गया यावर तेरी यावर तेरी आजादी मैं यूं चाहूं यावर तेरी आजादी में यूं चाहो मेरा खून हाजर मेरी जान हाजर बोल पेश करसा तो उम्मीद करसा कि सारे दोस्त बराबर साथ दे सो कश्मीर बचावनाए कश्मीर बचावनाए ओ दे बादल
दसो कश्मीर ने हवाले तराना भी पेश होया सारे आवर साहब नशे भी पेश होया अज नी महफल अजीब कश्मीर दूल्हा मेरे को दाने शेर कोई ऐसा सुना कि शुरू करें जो लिख जा तो माड़े दमागे में गल आई मैं इं कश्मीर ला लाना इन शाला शुरू करें जी हिंदी कसो चलो और तो फिर भी सुना ही रहा मैं अगर किसने इन शाला नहीं कसो वो गल भी है तो राजा रही सिंह साहब काफी दिहाड़े पहले फरमाइश आई सी कि कश्मीर ने हवाले बड़ा भी मैं फुल आया तो पढ़े आए काशिफ मारको साहब अपना पटवार वेब टीवी रिलेटेड है राजा अकब शाही साहब मामू नजाकत साहब भाई रमजान साहब इन सबाना ने मैंने भी हाजरी दशेर नवाज आते साहब सरकार ना तो सरकार लिखना है मेरे सजनो अगली गल नवाज आते साहब सरकार की कश्मीरियां दे
आजादी दी फजर तक सह उजड़े होए मंसूम होए कश्मीरियां दे इधर दीवाना एक सदा करना घड़ी कैसे
गाओ कैसे, सजो सजो और बात बनाओ कैसे। मेरी आंखों मेरी आंखों ने इतना है जुल्म देखा कि तू खुशी के फिर मैं गाऊं कैसे। मेरी आंखों ने इतना है जुल्म देखा कि तू खुशी के फिर मैं गाऊं कैसे। तो दीवाना आकर के सदा करता गाना राजा कमल नसीर आल मुकीम दुबई कंपेयर अपना पठवार वक्तीवी सीनियर एडमन माना फिकर मुस्तकबल राजा कमरान आफमान क्याला मुस्लिम गुजरान आल मुकीम दुबई राजा गुरम शहजाद आल मुकीम दुबई सऊदी अरब राजा इकराम शान दोस्ता शाने दोस्ता गुजरान आल मुकीम दुबई और अराकीन बैठक शेर मैं अपने पसंद रहने की सुनाना और इस सही शेर की फरमाइश मिर्जा लतीफ साहब बुरा आल नाल तलक हाफज तैमूर साहब और मेरा बड़ा प्यारा क्या दोस्त राजा समी बंगाले नाल तलक शेर जावेद मिस्टर साहब सरकार लिखना है लिखता है दुनिया दिया सोचा या फिर मैनू Thank you.
सऊदी अरब राजा इमरान लतीफ हाल मुकीम सऊदी अरब के परदेसी दोस्त है वो खाना को खेल पेश करना जनाब मालिक वकास साहब और जनाब मालिक उस्मान साहब और जनाब मोहतरम राजा इश्तियाक साहब इन नजर और दिगर जितना इंतजामिया के दोस्त है जनाब राजा रईस इकबाल साहब जितने समाइन बदने से मौजूद है सारे नजर सारे ने मुतफिका चाहत ना ठीक है शेर ने एक चाहत है पेश करना तो फिर आखिरी गीत बैठ दफर दसा मेरे जाना जरूर रखता के जी तरफ मेहरबानियां हो रही खिजा उते इल्जाम ना ना पगले पहले पूछना जाके बाहर को लो पहले पूछना जाके बाहर को लो इसे शेर निजात मेरे भाई जनाब राजा राजा वकार साहब मिर्जा वकार साहब मिर्जा खुरम साहब और जनाब मिर्जा साग साहब इन्हें नजर टूटे साज भी सीने बिच दर्द रखते सुरा साज दिया तार बोले मेहरबानियां हो रही खिजा उते खिजा उते इल्जाम ना ना पगने पहले पूछने जाके बाहर को लो पहले पूछने जाके बाहर को लो पैदा दिख फुदा नू तेरा कोई नहीं दे ना मजे ना लागिया मैंने आज को फुलना लोग कहना कोई जीन देना जे ना रखी है फारा करो दिया शिकवा सोबदा कदम प्यार करता ले भागे कहना के जारिया लागे लागे यारियां जे कर सकूं लोड़े तेरी मां जाके मेरी मां जाके सानू दिल ना दे आज एक रोलिया रात गुजार दे वो कदू निंदा में बारो को ने होदिया के आज एक रोलिया रात गुजार दे ता कदू निंदा में बारो को ने होदिया के जदिवाने इस तो अगले मकाम पर सदा के दिदा क्या माई आवेला
चौधरी आरस साहब सत सवाल तलक उमर साउंड सर्विस चौक पंडोड़ी साउंड ऑपरेटर मोहम्मद शोएब साहब राजा मोहिन आरफ राजा रईस इकबाल पंगाला भाई श्याम साहब क्या पुलिस नवीन मुकीम पकड़ा और भाई श्याम साहब बड़े बड़े प्यारे के भाई हैं इन्होंने गीत की फरमाइश की थी। मैं कोशिश करता कि दिल नु क्या मैं लक मारी रिश्ता प्यार में जुड़ जाना जे कदनाल तकदीर ने जुड़ जावे उस सिदक रखे मुख मोड़े पर जिस दे नाम ते तने जान देवी दामन हुसैन ना फड़ लिया मुड़ छोड़िया ना अल्लाह मियां ने सार नाराज होंदा दिल किसे गरीब ने तोड़िया ना। मैं कोशिश करना आया एक दो बोल इस गीत ने अच्छे अंदाज पेश हो जा तो सरकार वो बेदर्द कैसी सजा दे गया
भाई जनाब विकास इकबाल मियानी अपना अखबार वैब टीवी लाइव बुलाओं दसने पे इन्होंने नजर और खसूसन अपना अखबार वैब टीवी पर जितने भी दोस्त भरा लाइव तकने पे उन सारे नजर एक दो बोल जो पिछके था याद नहीं है पर भाई उन्होंने याद है एक दो बोल मैं खाली नहीं पेश नजर करता मैं तो तेरिया रखिया करिया बढ़िया राजा मुबशर बखलाल राजा इमरान नदवी सऊदी अरब राजा उस्मान अरब बंगाला जितना भी समय आखिरी शेर फिर वाकई करवाने के दो दो शेर था फिर दोस्तों को ले इजाजत जी रही शेर हाजी खलील आसम साहब लिखना है सारी उम्र मैं रहसा गरीब तेरे मरसा दो कठिया कसमा खांदे वी चौधरी यूके चौधरी विकास यूके इन्हें पसंद है एक शेर बछोड़े नजीमत है
मैं पेश कर रहा हूँ। फिर इतो है एक एक बयान, तो फिर दोस्तों को ले जा रहा दीवाना जान वाले ने बहादुर करी दी होना
تاریخ شیر واقعہ کربلا تے پھر دوستاں بولے اجازت ایک شیر میں آخری واقعہ کربلا نہ پڑھ سوں تے پھر ایک چھوٹا عزیزہ ایک دو شیر سن سناسی تو پھر یار سلامت سبت باقی کوئی غلطی کو تائی ہوئی سارے گروہ دورانے میں پھر اسا دوستان گروہ مادر چاہتے ہیں سلامنی خاطر کربلا میدان میں شہید ہو گئے وہ مسجد کے صفوں سے نکل کر کبھی مقتل کی طرف دیکھ تو ہی تجھے امام پاک کے سجدے میں ملے گی تو لکھنا لے لے پھر اس طریقے نہ لکھے آ کفر کافر دا ہر سو بپار ملدا نہ کوئی مسجد نماز اذان ہوندی جو بھی ملدا شیطان دا یار ملدا جو بھی ملدا شیطان دا یار ملدا ਸਰਦਾਰ
सोनी महफिल मर्द कलंदर में छह रियाल आ गया सरकार फरमाने के ओ कर लंगा दा जिसने आबाद कीता ओ कर लंगा दा जिसने आबाद कीता दा चलो देखिया उस सोए शहीद दादा आबाद किया चलो देखिए उस शहीद का घर जिसने आपका ईमान का आस्ताना जिसका जिगर करान मजीद का घर तो सरकार फरमाने के ओ जिसने शक है आके बेशक वे जिसने शक है आके बेशक वे पर बुला खुदा Oh, yeah.